वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं आप सभी की प्यारी साइमा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए माय न्यू बार्बी डॉल। ये देखिए, वाओ कितनी सुंदर है, और इसकी ड्रेस भी, इसने कितना ब्यूटीफुल ड्रेस पहना है। तो फ्रेंड्स, आप समझ गए ना आज मैं क्या करने वाली हूँ। तो ना आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। मुझे तो बहुत मजा आ रहा है इसको देख के। देखो ना फ्रेंड्स, कितनी क्यूट डॉल है मेरी। मुझे तो रहा ही नहीं जा रहा, मुझे बहुत एक्साइटेड हो रही हूँ मैं इसकी अनबॉक्सिंग करने में। चलो करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये क्या, इसमें तो इतनी बड़ी कोम है। क्या इतने बड़े, जो इतनी बड़ी कोम दिया है। कुछ ड्रेसेस भी चमक रही है ना नीचे, मैं तो बहुत अच्छी लग रही है। इसके साथ तो कुछ ड्रेस भी आए हैं। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं हम। यहाँ से इसका खुलता है, चलो यहीं से खोलते हैं। तो फ्रेंड्स, कितनी क्यूट डॉल है ना हमारी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही तो लाइक कर देना, और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब भी। ओह वाओ फ्रेंड्स, अब हम इसे निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें देखना भी है और इसके साथ खेलना भी है। वाह फ्रेंड्स, हमारी डॉल निकल गई। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, इसके साथ तो दो ड्रेस आई हैं। एक ड्रेस इसने प्यारी सी पहन रखी है। हम इसे लिटा देते हैं ताकि हम निकाल पाए। अब इसकी जो सैलो टेप है ना, हम उसे भी निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, कितना सारा सैलो टेप लगाया है इन्होंने। खुल चुका है। वाओ, इसे तो मैं भी कर सकती हूँ। वाओ, कितने अच्छे से हो गया ना फ्रेंड्स। वाओ, ये तो मेरे लिए फायदेमंद है। इसे तो मैं भी कर सकती हूँ, और अपने डॉल के भी, मैं अपने डॉल के भी कर सकती हूँ। तो फ्रेंड्स, चलो नेक्स्ट निकालते हैं। चलो ड्रेस निकालते हैं हम, जो हमारी डॉल की ड्रेस है। तो फ्रेंड्स, मैंने कितने टाइट से इसको खींच के निकाला। फ्रेंड्स, कितनी प्यारी ड्रेस है ना। तो फ्रेंड्स, मैंने ना इसे निकाल लिया है। तो फ्रेंड्स, ये तो बड़े की तरह दिया हुआ है। ये देखिए, जैसे बड़े का होता है ना टांगने वाला, वैसे ही हमारा एक गोल्डन कलर का है और एक ग्रीन कलर का। मुझे दोनों ही ड्रेस प्यारी लगी। मैंने इस पे से तो सैलो टेप हटा ही नहीं, हटा देती हूँ आराम से। इस पे भी है क्या? नहीं, इस पे भी नहीं है। चलो ड्रेस को भी यहाँ रख देते हैं। तो फ्रेंड, चलो हम अपनी डॉल को भी निकाल लेते हैं। हमारी प्यारी प्यारी डॉल, चलो निकालते हैं। इधर से निकालूं? अरे इसके पीछे तो वायर है। तो ये तो मेरे से नहीं होगा, मैं बड़े की हेल्प लेती हूँ। लेते हैं, क्योंकि ऐसे काम मुझे करने नहीं आते हैं। मैं छोटी हूँ, मेरी कभी हाथ में लग गया तो चलो बड़े लोग से करवाते हैं। मैंने बड़ी की हेल्प से इसे ओपन करवा लिया है। तो अब इसे निकालते हैं। हाँ, अब निकली है ना हमारी डॉल। ये देखिए, चलो हाय करो। हेलो फ्रेंड्स, मेरा न्यू डॉल, ये डॉल। इसके बाल देखो कितने प्यारे हैं, ब्राउन कलर के। ड्रेस भी काफी प्यारी पहनी है इसने। ऐसा लग रहा है कि पार्टी में जाने के लिए रेडी हुई है। ना मेकअप भी किया है फ्रेंड्स। इसकी आइज कितनी ब्लू है। ये भी ऐसी आइज चाहिए। वाओ, एक रेड लिपस्टिक लगाई है। इसके साथ तो इसके शूज आई नहीं। कोई बात नहीं फ्रेंड्स, मुझे तो ये बहुत प्यारी लगी है ना। चलो इसके हाथ पैर देखते हैं, मूव करते हैं नहीं। हाँ, इसके हाथ मूव करते हैं, और ये भी नहीं। हाँ, अरे लेकिन इसके पैर नहीं करते। इसके बाल तो देखो कैसे हो रहे हैं। चलो इसके बाल को अच्छे से करते हैं, बेकार हो रहे हैं ना इसलिए। ये है हमारा काम, अच्छे से कर लेते हैं काम को। अरे थोड़ा आराम से करो, मुझे दर्द हो रहा है। ठीक है, मैं आराम से करती हूँ। अब ठीक है? हाँ, अब ठीक है।
तो फ्रेंड्स बारी बारी से देखते हैं इसकी दोनों ड्रेस पहना के। ड्रेस को बाहर निकाल लेती हूँ। तो चलो फ्रेंड्स इसकी ना ड्रेस चेंज करते हैं, लेकिन आपके सामने नहीं, तो शर्म आती है ना। मुझे शर्म आती है। चलो हम देखते हैं दूसरी ड्रेस में कैसी लगती है। हम पहले इसको ग्रीन वाला पहनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके तो जैसे बड़ी का होता है ना वैसे आया है, ये देखिए। चलो मैं पहनाती हूँ, लेकिन आपके सामने नहीं। 1 मिनट, अपनी ड्रेस चेंज कर लिया। ये है इसकी पहली ड्रेस, जैसे बहुत अच्छी लगती है। सी देखो कितनी क्यूट लग रही है मेरी डॉल। ये फिट भी आया है फ्रेंड्स, प्यारी भी लगे, और मैंने यहाँ पे इसकी बेल्ट लगाई है। तो चलो हम इसको दूसरी ड्रेस पहनाते हैं, उसके लिए भी 1 मिनट। फ्रेंड्स ये देखो इसने ड्रेस चेंज कर ली। वाओ कितनी प्यारी लग रही है ना। इसके हेयर इसके ड्रेस से मैच हो रही हैं। कितनी प्यारी लग रही है हमारी ड्रेस में, है ना फ्रेंड्स। प्यारी सी डॉल। आपको इन तीनों ड्रेस में से कौन सी ड्रेस सबसे अच्छी लगी? तो फ्रेंड्स पता है आपको, हम इसकी ड्रेस घर में भी बनाने वाले हैं, बहुत सारी, जो कि मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो में पहना के, जैसे मैंने दिखाया। जैसे हम लोग अपनी ड्रेस चेंज करते हैं ना, वैसे हम इनकी भी करेंगे। मैं तो इसके लिए नेकलेस भी बनाऊंगी, इयररिंग्स भी पहनाएंगे, बैंगल्स भी बनाएंगे, जूते भी। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। आने वाली वीडियो में मैं इसके साथ खेलूंगी। तो बाय बाय। आपको मेरी अनबॉक्सिंग वीडियो कैसी लगी प्लीज लाइक कर देना। और ये भी कुछ कहना चाहती हैं? हाँ बोलो। और अगर आप मेरी आप के YouTube चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर देना। और आपको मेरी अनबॉक्सिंग वीडियो देख के कैसी लगी आप कमेंट भी कर देना। तो फ्रेंड्स हाँ फ्रेंड्स, जो इसने कहा है ना ध्यान में रखना और पूरी भी कर देना। टाटा बाय बाय, सी यू।